नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरा चैनल जितेंद्र किचन स्टैंड में। आज हम बनाने जा रहे हैं ढाबा स्टाइल चिकन दो प्याज़ा। देखिए, हमने चिकन 2 किलो लिया है, आधा केजी टमाटो, आधा केजी शिमला मिर्च और आधा केजी प्याज। ये है धनिया जीरा को कूट लिया है, गरम मसाला है और लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर। चलिए अब शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने एक कढ़ाई में 2 स्पून ऑयल डाल दिया है। अब हम इसे, दोस्तों और भी वीडियो है हमारे इस चैनल पर, डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक दिया गया है। देखिए, अब चिकन जो है, हमने पहले चिकन को डाला है। इसे जब तक चिकन जो है पानी छोड़े तब तक जो है इसे भूनना है। और आई बटन पर क्लिक करके और भी वीडियो देख सकते हैं। देखिए, इस तरीक़ा से चिकन बहुत ही टेस्टी बनता है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक अपने स्वाद अनुसार डालिए, जितना आपका चिकन हो। हमने चिकन यहाँ पर 2 केजी लिया है, इसलिए हमने 2 स्पून नमक डाला था। देखिए, चिकन से पानी निकल रहा है। अब इसमें हम डाल देंगे तो कटा हुआ टमाटर है और हरी मिर्च हमने डाल दिया है। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे, क्योंकि हमने 100 ग्राम लिया था। और मसाले जो हमने रखे थे वो सारे मसाले इसमें डाल देना है। जो हमने धनिया और जीरा को कूट के रखा था, और गरम मसाला, हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर, सारे इसमें मिक्स कर देना है और इसे अच्छी तरह चलाते रहना। इसमें सब मिक्स कीजिए। हाँ, देखिए बंधु, थोड़ा हम ढक्कन लगा देते हैं ताकि टमाटो हमारा गल जाए। देखिए, टमाटो अब गलना चालू हो गया है। इस तरीके से आप बनाइएगा, चिकन बहुत ही अच्छा बनता है। चलिए, अब इसमें हमने काटा हुआ अदरक डाल दिया है। देखिए, दोस्तों ये चैनल आपका है, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो जो है आपको कैसा लगा, रेसिपी कमेंट करके हमें बताइए। देखिए, टमाटो अच्छी तरह गल गया है। अब इसमें हम डाल देंगे दही। देखिए, ये ढाबा में बनता है, हम उस तरीके से बना रहे हैं, ये कोई रेस्टोरेंट जैसा नहीं है। देखिए, बहुत ही अच्छा बनता है, टेस्टी भी बनता है। देखिए, दही डाल के थोड़ा इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। नहीं तो दही को डालने से पहले अच्छी तरह फेंट लीजिए, क्योंकि अगर दही में गिल्टी रहेगी तो दही तुरंत ही फट जाता है, दही अच्छी तरह मिक्स नहीं होता। देखिए, दही को हमने अच्छी तरह फेंट लिया था। अब हम दूसरे कढ़ाई, एक छोटी कढ़ाई लिए है, उसमें तड़का लगाएंगे। जो हमने प्याज और शिमला मिर्च रखी थी, इसमें हम 5 लाल मिर्ची और 1 स्पून होल धनिया लिया है, साबुत धनिया जो है। इसमें हम अच्छी तरह इसको भून लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज और शिमला मिर्च जो हमने काट के रखा था। इसमें हम तड़का लगाएंगे चिकन में। बहुत ही ज़बरदस्त तरीक़ा से है और ज़बरदस्त टेस्ट भी आता है इसका। ज़्यादा इसमें मेहनत भी नहीं है दोस्तों। देखिए, इसको हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का इसे फ्राई करना है। अब हम इसमें हम डाल देंगे। देखिए, हमने डाल दिया है इसमें अब
जो एक्स्ट्रा ऑयल है, एक्स्ट्रा ऑयल नहीं डालना है हमें, सिर्फ जो तड़का लगाया है वही डालना है। देखिए हमने डाल दिया है और इसे थोड़ा मिक्स करके 2 मिनट तक इसे पकाएंगे। बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है। तो इस तरीक़ा से आप घर पर बनाइए, बहुत ही आसान तरीका है और टेस्टी भी है। हमने काटा धनिया डाल दिया है, देखिए। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए।